हेलो गाइस, वेलकम टू टेक डेज। आज हम बात करेंगे बोट रॉकर 600 वायरलेस हेडफोन्स की। ये हेडफोन्स आपको दो कलर वेरिएंट्स में मिलते हैं, एक ब्लैक और दूसरा ब्राउन। ये ब्राउन को इन्होंने नाम दिया है लग्जरी एडिशन। कलर के अलावा दोनों वेरिएंट्स में बैटरी का भी फ़र्क है। जो ब्लैक वाला वेरिएंट है उसमें आपको 300 mAh की बैटरी मिलती है और 8 घंटे का प्लेबैक टाइम मिलता है, जबकि ये ब्राउन वाला वेरिएंट है इसमें आपको 450 mAh की बैटरी मिलती है और लगभग 20 घंटे का आपको प्लेबैक टाइम मिलता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं फ्लिपकार्ट की साइट पर भी इन्होंने मेंशन किया हुआ है। जो ब्राउन वाला जो वेरिएंट है उसमें इन्होंने मेंशन किया है 450 mAh की बैटरी और 20 घंटे का प्लेबैक टाइम। तो अगर आप ये हेडफोन लेने की सोच रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ये ब्राउन वाला वेरिएंट लेना, क्योंकि इसमें बैटरी आपको ज़्यादा मिलेगी। बॉक्स में आपको हेडफोन्स के साथ मिलती है एक चार्जिंग केबल, उसके अलावा एक 3.5 mm ऑडियो केबल, जिससे आप इन हेडफोन्स को बना सकते हैं वायर्ड हेडफोन्स। तो वैसे तो जो मेरे पास ये हेडफोन्स हैं ब्राउन कलर के, इसका 20 घंटे का प्लेबैक टाइम है, पर फिर भी अगर आपकी बैटरी ख़त्म हो जाती है, आप किसी लंबे सफ़र में, ट्रेन में या प्लेन में, तो आप इन हेडफोन्स को बना सकते हैं वायर्ड हेडफोन्स। इसके अलावा आपको मिलता है कैरी बैग, बोट की ब्रांडिंग वाला। आप अपने हेडफोन्स को इसमें स्टोर कर सकते हैं और डस्ट वगैरह से इसको बचा सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं जो मेरे पास ब्राउन कलर का वेरिएंट है, इसमें 450 mAh की बैटरी है और 20 घंटे का प्लेबैक टाइम है। डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो हेडफोन्स दिखने में ठीक ठाक हैं। काश ये गोल होते तो थोड़े ज़्यादा बेहतर लगते, पर ये स्क्वायर डिज़ाइन भी अच्छा है ईयर कप्स का। यहाँ पे हेडबैंड में इन्होंने कुशनिंग दे रखी है, हालांकि ये फॉक्स लेदर है, असली लेदर नहीं है। ये अच्छी बात है, फॉक्स लेदर दिया है इन्होंने। वेट की बात करें तो 280 ग्राम इनका वज़न है, साइड पे मेंशन किया हुआ है। तो 280 के हिसाब से कोई खास भारी नहीं लगे मुझे, ठीक है इनका वेट, हल्के ही महसूस होते हैं। ईयर पैड्स की बात करें तो यहाँ पर जो कुशनिंग है ये काफ़ी सॉफ्ट है, तो अगर आप इन हेडफोन्स को ज़्यादा देर यूज़ करेंगे तो कोई खास परेशानी आपको नहीं होगी, कोई खास डिस्कम्फर्ट आपको नहीं महसूस होगा। जो ईयर कप्स हैं वो अंदर की तरफ फोल्ड हो जाते हैं, तो जैसे बोट रॉकर्स 400 में भी हमने देखा था यही पैटर्न था, तो इससे कैरी करना काफ़ी आसान हो जाता है। आप अपने सूटकेस में या लैपटॉप बैग में आराम से इन हेडफोन्स को कैरी कर सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, मेटल का काफ़ी जगह यूज़ हो रखा है यहाँ पर। हालांकि जो ये तार दिख रही है इसका मुझे थोड़ा सा डाउट होता है कि ये कहीं गलती से निकल ना जाए, कहीं अड़ के, कहीं ऐसे फंस के ये बाहर ना निकल आए, तो आपके हेडफोन्स जो हैं वो यूज़लेस हो जाएंगे। इसके अलावा, इस तार के अलावा आई थिंक जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी लगी मुझे। साथ में जो ईयर कप्स है आप इनको एक्सटेंड कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। राइट हैंड साइड का जो ईयर कप है उस पर आपको कंट्रोल्स मिलते हैं। यहाँ पर पावर ऑन एंड ऑफ, प्ले एंड पॉज और कॉल्स अटेंड करने के लिए आपको बटन मिलता है, एक ही बटन है ये, क्लिकेबल। उसके अलावा यहाँ पर आपको वॉल्यूम डाउन और ट्रैक को पीछे करने के लिए, इसके अलावा यहाँ पर आपको वॉल्यूम अप और ट्रैक को आगे करने के लिए बटन मिलता है, एक ही बटन है ये और क्लिकेबल है जैसे आप देख पा रहे हैं। तो ये जो कंट्रोल्स हैं काफ़ी अच्छे हैं और काफ़ी इजी टू ऑपरेट हैं, बड़े आराम से आप इनको ऑपरेट कर सकते हैं गाने सुनते वक्त। यहाँ पर आपको मिलता है माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, साथ में 3.5 mm ऑडियो पोर्ट, जिससे आप इन हेडफोन्स को बना सकते हैं वायर्ड हेडफोन। तार आपको साथ में मिलती है बॉक्स के अंदर। यहाँ पर है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन की बात करें तो कोई खास ऑडियो क्वालिटी नहीं है इसकी। मैंने एक क्लिप रिकॉर्ड की है जो मैं आपको अभी सुनाता हूँ, आप खुद जज करिए कि कैसी इसकी क्वालिटी है। हेलो गाइस, अब जो आप रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं ये बोट रॉकर 600 के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। आप मुझे बताइए कि इस माइक्रोफोन की ऑडियो क्वालिटी कैसी है। पावर बटन को 4-5 सेकंड प्रेस करने पर ये टर्न ऑन हो जाते हैं। यहाँ पे एलईडी लाइट इंडिकेटर है। कंफर्ट लेवल की बात करें तो काफ़ी कंफर्टेबल लगे मुझे ये हेडफोन्स। जो क्लैंपिंग फोर्स है वो एकदम नॉर्मल है, जितना होना चाहिए उतना ही है, कि हेडफोन्स आपके सर से सरकेंगे नहीं और ज़्यादा आपको टाइट भी नहीं लगेगा। बिल्कुल नॉर्मल है जो क्लैंपिंग फोर्स है, इतना ही होना चाहिए। साथ में जो ये ईयर पैड्स की कुशनिंग है ये, जैसे मैंने पहले बताया, काफ़ी सॉफ्ट है, तो आप इन हेडफोन्स को ज़्यादा देर तक यूज़ कर सकते हैं, बिना आपको कोई डिस्कम्फर्ट नहीं होगा। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की, जो है इन हेडफोन्स की साउंड क्वालिटी। तो यहाँ पर बोट ने बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया है, साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बेस की बात करें तो काफ़ी अच्छा बेस है, काफ़ी रिच बेस है। मिड रेंज की बात करें तो काफ़ी क्लैरिटी है, वोकल्स काफ़ी क्लियरली सुनाई देते हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो साउंड क्वालिटी के मामले में काफ़ी अच्छे लगे मुझे ये हेडफोन्स।
साथ में जो कंफर्ट लेवल है ये भी काफ़ी अच्छा है, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है अगर आप गाने सुनना चाहते हैं इनको लगा के काफ़ी देर तक। उसके अलावा जो ओवरऑल साउंड है वो भी लाउड है और हाई वॉल्यूम पर डिस्टॉर्शन बिल्कुल भी नहीं है, तो बहुत बढ़िया पैकेज लगा मुझे ये लुक्स और साउंड क्वालिटी के मामले में। अब आप कहेंगे यार मैं इन हेडफोन्स की तारीफ़ पे तारीफ़ कर रहा हूँ, तो क्या इसमें कोई कमी भी है? जी हाँ, इसमें एक दो कमियाँ हैं। एक कमी तो ऐसी है जो शायद आपके लिए डील ब्रेकर हो सकती है। तो वो कमी ये है कि जब आप इन हेडफोन्स को लगा के कोई मूवी वगैरह देखते हैं अपने लैपटॉप पर या मोबाइल पर, तो जो ऑडियो और वीडियो है उसमें जो सिंकिंग है वहाँ पे कुछ मिली सेकेंड्स का फ़र्क है। तो मैंने नोटिस किया है कि जो ऑडियो है वो कुछ मिली सेकेंड्स पहले सुनाई देता है आपको, तो जो सिंकिंग है ऑडियो वीडियो की वो थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है इन हेडफोन्स को लगाते ही। तो जब आप मूवी देख रहे होते हैं तो थोड़ा सा शायद आपका एक्सपीरियंस ख़राब हो जाएगा, क्योंकि तालमेल नहीं बैठेगा ऑडियो और वीडियो में। मैं भी आपको एक क्लिप दिखाता हूँ, शायद उससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि क्या इसमें इशू है। What the hell is this? It's necessary, Neo. For our protection. From what? From you. Take off your shirt. What? Stop the car. Listen to me, Copper Top. We don't have time for 20 questions. Right now, there's only one rule. Our way or the highway. तो कुछ लोगों के लिए ज़्यादा बड़ा इशू हो सकता है जिन्होंने प्लान किया है कि हमने ज़्यादा मूवीज़ देखनी है इन हेडफोन्स को लगा के, तो थोड़ा सा सिंकिंग का इशू मुझे लगा है। अदरवाइज़ जो इसकी साउंड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी लगी मुझे। बोट ने यहाँ पे सब कुछ अच्छा किया है, बस ये सिंकिंग का इशू है। मुझे नहीं पता कि उन्होंने टेस्टिंग क्यों नहीं की, तो हो सकता है शायद ये कुछ लिमिटेड डिवाइसेस में ये इशू हो। तो प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो जैसे मैंने पहले बताया कि इन हेडफोन्स की बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है, खासकर ये जो लग्जरी एडिशन है मेरे पास 20 घंटे का इन्होंने क्लेम करते हैं प्लेबैक टाइम। चलो 20 नहीं तो 15 तो मिलता ही है। उसके अलावा जो क्लैंपिंग फोर्स है ये काफ़ी डिसेंट है, बिल्कुल भी आपको परेशानी नहीं होगी। साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी मुझे इन हेडफोन्स की। कॉन्स की बात करें तो पहला जैसे मैंने बताया कि जो माइक्रोफोन है वो बिलो एवरेज है, कोई ख़ास क्वालिटी नहीं है उसकी। उसके अलावा जो ये ऑडियो वीडियो सिंकिंग इशू है वीडियो देखते वक्त, ये जैसे मैंने पहले ही कहा कि डील ब्रेकर हो सकता है शायद आपके लिए। तो दोस्तों ये था रिव्यू बोट रॉकर 600 हेडफोन्स का। मुझे उम्मीद है आपको ये रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने ग्रुप में शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और हेडफोन्स के साथ। टिल देन टेक केयर एंड हैव अ ग्रेट टाइम।